guys, welcome or welcome back to my channel. If you're tuning into my channel for the first time, hi, my name is Ria. Do take a moment to subscribe, and I make content on lifestyle, beauty and fashion. I'm vlogging after a long time. It's been a while since I vlogged the last time. Currently I am in Goa. So we have reached Goa about an hour back. We are still in the bus, we as in him and I. I'll take you to the final destination of our Goa trip. It's a very short trip this time. We're only here for 3 days. It's our anniversary actually tomorrow. That is on 10th of February. Today is 9th of February. We'll be getting down at Mapusa, right? No, sorry, Margao bus stand in about half an hour. And then we'll rent a scooty from there. And then I'll take you guys along the next 3 days and show you around whichever places that we go to, wherever we eat. So stay tuned for that and keep watching this vlog. So we are passing by Panjim or Panaji right now. Casinos hota hai, water casinos yahan pe hi hota hai. If you can see those yachts, ships rather, out there. These are all casino ships. Last year, shaadi ke baad hi hum dono Goa aa gaye the, and we were here for 10 days and humne kuch nahi kiya tha zyada, just chill kiya tha. Because after all the chaos and hecticness of a wedding, we just wanted to chill and relax and just be laid back. This time bhi waisa hi kuch plan hai, this time because bahut hi kam time hai. We are here today, we are here tomorrow, and then Sunday we are here the full day, and then we leave on Sunday night. So zyada kuch nahi karenge, chill karenge, but this time we are going to a new place. Wo sab details main aapko thodi der mein bataungi as and when we get a scooty and we eat something. So we are finally off the bus, finally after like 12 hours we are off the bus, stopped at a cafe for a quick drink. Dada scooter metal karta tumse kitu vaje. So yeah, just figuring out the scooter thingy right now, and we stopped for a quick bite. It's 1:30 p.m. now. We are running quite late. We should have been at the hotel by now, but anyway, we just got our scooty. This is our scooty, and I can't ride, so he's going to ride throughout. This is the cafe where we stopped at for a quick bite. Cafe Zilo. So if you are getting down at Margao bus stand or Margao station, railway station, you can take a quick bite here. The food is quite nice and decent. Finally reached our destination, which is, drum rolls, Agonda. So I'm sure you must have heard about Agonda Beach. If you haven't, you should check it out definitely, because it's a very serene, pretty beach in South Goa, very less crowded, which is why I chose this place. I always prefer to travel to South Goa over North Goa any day. This time we chose a new beach because we haven't been to Agonda, and it looks absolutely stunning. Of course, it's very sunny right now because it's about 3 p.m. in the afternoon. So we have a sea view cottage, so we can see the sea right from our room, which is amazing. I'll give you a room tour shortly. Well, I need to freshen up, I'll change, and then I'll catch you guys in some time. But for now, let me give you a glimpse of the beach. And this is how Agonda looks like. Can you see how empty this is? And I can't wait to get into the water. You can see a lot of foreigners here. Mostly foreigners come to this beach, and most of the South Goa beaches are populated by foreigners. Indians kami aate hain yahan pe. Mere jaise Indians aa jaate hain yahan pe, because not many people know about this beach, I've come to realize. But I think वैसा ही रहे तो अच्छा है. So yeah, अभी जाती हूँ मैं, freshen up होती हूँ, change करती हूँ, and then I'll see you guys in a bit. So अभी we decided to grab some food, because obviously कल से कुछ खाया है नहीं कभी जाके, क्योंकि होटल में हमें खाना यहाँ पे सर्व नहीं करते हैं, रेस्टोरेंट जाना पड़ेगा. सो विच इज़ वाई वी डिसाइडेड अभी कि बाहर जाके वो देखते हैं खाने में थोड़ा बहुत कुछ मिल जाए. एंड फिर अभी क्या टाइम हो रहा है, इट्स 4:29, सो मतलब 4:30 बजने वाला है. आधा पौना घंटा में हम लोग आ जाएंगे वापस, तब तक सनसेट वगैरह भी चालू हो जाएगा, एंड देन आई विल गेट इनटू द वाटर. फिलहाल हम लोग इस तरफ चल रहे हैं. कोई तो बच्चा है जो चिल्ला रहा है. एनीवे, क्या खाने का मन है तुम्हारा? खाना
खाना तो मुझे ही पता है क्या खाने का मन है, डोंट नो, सी फूड ही खाएंगे आई गेस कुछ. बाय द वे गोंडा कैसा लग रहा है एज कम्पेयर टू विच एवर प्लेसेज वी हैव बीन टू? एंड ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, मुझे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है. लाइक लास्ट टाइम वी वर इन पैलोलिम विच स्टिल प्रॉब्ली इज माई फेवरेट अभी तक गोवा में जितना भी देखा है, बिकॉज वाइब अलग है उस जगह की. अगोंडा इज मच पीसफुल, इट्स मच चिलो एंड लेस क्राउडेड ऑफकोर्स, लाइक वेरी वेरी लेस क्राउडेड एंड मोस्ट ऑफ द क्राउड दैट यू सी आर फॉरेनर्स. बट या लाइक अगर आप पीसफुल ढूंढ रहे हो और अगर आपको चिल करना है, ज़्यादा शोर शराबा नहीं चाहिए, बस कुछ टाइम स्पेंड करना है, स्पेशली इफ़ यू आर ऑन हनीमून और लाइक अस सेलिब्रेटिंग योर एनिवर्सरी, फिर तो अगोंडा यू शुड चेक आउट इफ़ यू आर लुकिंग फॉर गोवा. जस्ट लुक एट द रेट, मतलब जो नॉर्मल मसाला फ्राई रवा फ्राई बाहर 3-5 का मिलता है, यहाँ पे ये प्राइस होता है. लाइक प्रॉन रवा फ्राई 6-9.99 का, इट्स एग्जॉर्बिटेंट. प्रॉब्ली बिकॉज साउथ गोवा में मोस्टली फॉरनर्स आते हैं तो इसीलिए ऐसे ही रेट से लोग रखते हैं, बट दिस इज जस्ट नॉट जस्टिफाइड. गोवा में बीच साइड आए हुए कुछ 1-1.5 घंटा ही हुआ है, बट माई स्किन हैज़ ऑलरेडी टर्न रेड, लाइक ट्रेडिशनल दिखने लगा है. पता नहीं यहाँ पे वीडियो में कितना दिख रहा है, बट या यही होता है. पिछले साल आई वाज हियर फॉर 10-12 days एंड आई वेंट बैक सो टैन, डोंट माइंड इट, बट माई गॉड द गर्मी हियर, बाप रे बाप, पागल हो जाएगा इंसान. मतलब आप कितने भी मतलब कम कपड़े पहन लो, कितने भी छोटे कपड़े पहन लो, गोवा में क्या पहनते हैं लोग, यू नो, टैंक टॉप्स एंड क्रॉप टॉप्स एंड शॉर्ट्स एंड स्टफ लाइक दैट, कितने भी पहन लो फिर भी गर्मी लगेगी, इतनी गर्मी है अभी यहाँ पे. खाने में हम लोगों ने फिश एंड चिप्स मंगवाया है क्योंकि यहाँ के रेट्स आर एक्सॉर्बिटेंट. मतलब जो चीज़ बाहर 350-400 में खाए, इनफैक्ट पैलोलिम में भी यार इतने में ही खाए है, यहाँ पे वो चीज़ 1000 में मिल रहा है. तो मतलब मेरे तो समझ के बाहर है, हम दोनों के समझ के बाहर है. गॉड नोज अगोंडा में अभी तक हमें फॉरेनर्स ही दिखे, हमें इंडियंस उतना दिख ही नहीं रहे. इंडियंस आते भी है तो आते घूम के चले आते हैं, ज़्यादा कोई रुकता नहीं है यहाँ पे. तो प्रॉब्ली ये रीज़न है कि यहाँ पे रेट्स इतने हाई है. बट या हम 2 ही दिन के लिए है, खाना खाने के लिए हम मोस्टली बाहर ही जाएंगे. कल का दिन तो हमारा बाहर का ही है. आज क्योंकि वी आर टायर्ड एंड बहुत ट्रैवलिंग किया है, तो आज हम थोड़ा चिल ही करेंगे, यहीं पे रहेंगे आई गेस. शाम का देखते हैं क्या रहता है. पर हाँ, तो बोथ ऑफ अस आर फिश लवर्स और हम लोग कोई भी रेस्टोरेंट जाते हैं बहुत जज करते हैं, बहुत ज़्यादा, एक्सेसिवली ज़्यादा. Done with the food. अब जाते हैं पानी में, मेरे रूम में जाएंगे, सामान रखेंगे, फिर चलते हैं पानी में, बिकॉज अभी ऑब्वियसली इतनी धूप है नहीं. सनसेट थोड़ा टाइम है अभी भी, 1 घंटा तो गया आराम से. एंड वी आर बैक फ्रॉम द सी, बहुत मज़ा आया, बहुत देर खेला. अभी बैठे हैं सनसेट देखने के लिए, आपको भी दिखाती हूँ सनसेट थोड़ा सा. गाइज आई फाउंड दिस सी शेल विच इज़ सो प्रिटी. लाइक बचपन से मेरे को आदत है समुंदर में आके, बीचेस में आके शेल्स कलेक्ट करने का, और आज मुझे इतना सुंदर मिला. बट आई थिंक दिस इज़ अलाइव, मतलब इसमें से अंदर से मुझे कुछ लग रहा है कि कुछ है. सो मैं इसको वापस पानी में डाल दूँगी अभी. या बहुत सुंदर था, बट इज़ अलाइव सो इट डिजर्व्स टू गो बैक इनटू द सी. एंड द सन इज गॉन जस्ट लाइक दैट, शिट, इट जस्ट मूव माय आई फॉर अ सेकंड एंड इट्स गॉन. टू मेनी काउज राइट इन फ्रंट ऑफ अ रूम, बेबी काउज. भाई ये पानी गंदा है, अभी ये पानी नहीं पीना है, समझा गया वो? सो द सनसेट इज डन एंड अभी आई एम जस्ट गेटिंग रेडी क्विकली. बाहर चलते हैं, थोड़ा देखते हैं क्या है नहीं है यहाँ पे अगोंडा में मार्केट एंड रेस्टोरेंट्स एंड स्टफ, और आपको भी दिखाती हूँ. ओके आई थिंक आई गॉट रेडी सम हाउ, कुडंट शूट इट बिकॉज द लाइटिंग इज सो बैड, देयर वाज नो पॉइंट. सम हाउ माई मेकअप लुक्स ब्राउन, आई डोंट नो वॉट माई मेकअप एक्चुअली टर्न आउट टू बी. आई ट्राइड यूजिंग ब्राउन्स एंड पिंक्स, बट या वट एवर. क्या कहने वाली थी भूल गई.
ओ आई एम ऑलमोस्ट रेडी, बस बाल कॉम करने बाकी है, उसके बाद निकलना ही है. एंड ऑफ कोर्स ज्वेलरी. सो आई सी यू गाइस सून. सो दिस इज़ द फाइनल लुक फॉर आवर एनिवर्सरी ईव आई थिंक. हाँ एनिवर्सरी ईव ही है ना. यू हैव सीन दिस टॉप इन माई H&M हॉल एंड ऑल्सो दिस स्कर्ट इन वन ऑफ माई प्रीवियस हॉल्स. तो वही पहन रही हूँ. ज्वेलरी ये बैंगल्स है, गले में दिस पर्ल नेकलेस एंड मेरा रेगुलर नेकलेस विद दिस एमरल्ड एंड दिस वन बूटी गॉट मी. शी इज़ माई सिस्टर. यू हैव सीन हर इन वन ऑफ माई प्रीवियस कोलकाता व्लॉग्स. सो बूटी इफ यू आर वॉचिंग कॉमेंट डाउन बिलो. एंड वेरी फन ईयर रिंग्स बाय द वे, वेरी क्यूट एंड क्वर्की. लेट्स गो आउट नाउ एंड सी माई मेकअप बिकॉज मुझे कोई आइडिया नहीं है मेरा मेकअप एक्चुअली कैसा हुआ है अभी. हैप्पी एनिवर्सरी. यार अभी भी मेकअप समझ नहीं आ रहा है, बाहर जाके देखती हूँ लाइट नहीं आ रहा. लाइट के नाम पे ये है बस. अच्छा मेरे को नहीं समझ आ रहा है. थैंक यू बट. सो दिस इज द अगोंडा मार्केट. आई एम गेसिंग छोटा सा ही होगा, मेजर कुछ नहीं होगा, बट यार ऐसा दिखता है. प्रिटी प्रिटी इन द नाइट. मोर ऑर लेस वही चीज़ है जो हर बार गोवा में मिलता है, जो मैं काफ़ी ले लेके थक चुकी हूँ. करेंटली हम लोग अगोंडा पैरेलम बोलते हैं बार बार, अगोंडा में ऊपर नीचे मतलब बेसिकली द होल मार्केट इज रोमिंग. या द होल मार्केट इज रोमिंग जस्ट टू फाइंड अ प्लेस टू ईट. अगेन समवेयर वी कैन गेट गुड लोकल फूड लाइक सी फूड. बेसिकली थाली एंड ऑल हम लोग कल खाएंगे, वी नो अ प्लेस. बट अभी के लिए वी जस्ट वॉन्ट सम रवा फ्राई, तवा फ्राई, स्टफ लाइक दैट. तो वी ढूंढ रहे. सो वी हैव अ कपल ऑफ ऑप्शन बट येट टू फाइनलाइज ऑन वन. सो लेट्स सी. तो फिर फाइनली मेरे चॉइस बहुत चल चलते थके ही लेते हैं. यहाँ पे टू मेनी पीपल तो बहुत बात कर रहे हैं, बट नॉट वी लव एंड डिस्टर्ब देम. बट यहाँ पे एक जगह पे आए सी फूड खा रहे हैं, तो जस्ट वांट टू हैव अ लिटिल स्नैक्स देयर. मेरा टेस्ट तो आ गया फिर मैं रवा फ्राई. अभी तो अपना वेस्ट फिश आया था एंड इट वॉज नॉट गुड. सो मुझे डिसअपॉइंटमेंट हो रही है, मतलब मैं तो डिसअपॉइंटमेंट हो रही है फूड फॉर रिलेटेड. इससे पहले गोवा का कभी ऐसा नहीं हुआ है, बट दिस टाइम इज हैपनिंग. अभी देखते हैं नेक्स्ट कहाँ आएंगे. बट फिलहाल यहाँ पे अभी भी एक डिश आना बाकी है, और जैसे मैं रवा फ्राई दैट वी सर्व द फिश वाज नॉट फ्रेश. वी कुड ट्रेड लाइक एक बाइट में समझ आ जाता है वी नॉट फ्रेश. बोथ आर फिश ईटर्स एंड आई एम अ बेंगोली. सो फिश पहचाना तो मुझे आता है. बाहर का ये बैटर जो है ये बैटर इज नॉट, मेरे को पकौड़ा वाला बैटर लगता है ना. तो दिस प्लेस कॉल्ड फातिमा. पेमेंट को लेके कुछ इश्यूज हो गए थे. सो फन फैक्ट, यहाँ पे एयरटेल का नेटवर्क बिल्कुल नहीं चलता एंड बोथ ऑफ अस एयरटेल यूज़र्स. एंड यहाँ पे हम लोग वाईफाई कनेक्ट करके जब गूगल पे या पेटीएम से पेमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं वो भी नहीं हो रहा है. सो गॉड नोज व्हाट्स गोइंग ऑन. एंड यहाँ पे कोई कार्ड एक्सेप्ट करने के लिए रेडी ही नहीं है एंड कैश हमारे पास अभी ऑब्वियसली लिमिटेड है. अभी ऑब्वियसली एटीएम जाना है कैश विदड्रॉ करने, बट फिलहाल के लिए बहुत मुश्किल हो रही है यहाँ पे भी. सो दिस रेस्टोरेंट फातिमा वो भी कार्ड पेमेंट एक्सेप्ट नहीं करते, बट बिकॉज वी वर फेसिंग इश्यूज विद आवर जीपे एंड वी डिड नॉट हैव इनफ कैश, तो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कार्ड पेमेंट. बट या मतलब ये अलग ही प्रॉब्लम है यार, ऐसा क्योंकि कार्ड पेमेंट्स नहीं लेते एंड देन एयरटेल का नेटवर्क नहीं चलता तो हम क्या करें भाई, पता ही नहीं था ऐसा कुछ होता है. सो दैट इज़ समथिंग. बाकी यार पैरेलम वगैरह में तो एयरटेल सभी चल रहा था राइट, ऐसा तो कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ था. या अगोंडा में ही देखा कि यहाँ पे एयरटेल बिल्कुल ही नहीं चलता है. अभी वी आर स्टॉप बाय दिस इटालियन प्लेस दोस्त लोग अमेजिंग. आई एम गेटिंग द तिरामिसू एंड गेटिंग द क्रैब एंड वन मोर पिज़्ज़ा दैट आई विल शो यू लेटर. चल ही सकते हैं बस. अभी वी आर बैक टू अ होटल एंड पिज़्ज़ा लेके आए, तिरामिसू लेके आए, और यहाँ बैठ के हम लोग थोड़ा और बियर पियेंगे और पिज़्ज़ा खाएंगे, चिल करेंगे थोड़ा. बिकॉज आज बहुत एक्टिव गया है सो थोड़ा रिलैक्स भी करना है. अभी क्या टाइम हो रहा है, 10 बज रहे हैं. सो बस अभी रूम में ही यहाँ से वी कैन सी द ब्यूटीफुल बीच एंड समुंदर, सब कुछ दिख रहा है अपने रूम से लाइक यू नो. सो हम यहीं बैठ के चिल करेंगे फॉर द रेस्ट ऑफ द नाइट एंड या दैट्स इट. आई विल ट्राई शोइंग यू द पिज़्ज़ा, अदरवाइज एक फ़ोटो यहाँ पर मिल जाएगा आपको. और या चलो अभी आप सुबह मिलते हो आप लोगों से. बाई, गुड नाइट. हाई डॉगो, व्हाट्स अप. ये देखो डॉगो आके बैठा है यहाँ पे, उसको कुछ चाहिए. ये देखो माय हस्बैंड वांट्स मी टू क्लिक पिक्चर्स वहाँ पे.
ऐसे वहाँ पे अच्छे फोटोज आएगी। मतलब क्या बताऊँ यार, मेरे को एक आउटफिट का एक फोटो नहीं मिलता यार, एक आउटफिट का ढंग का फोटो नहीं है यार, क्या बोलूँ।